सेब की चाय भी बहुत अच्छी लगती है। सूखा हुआ सेब काट करके टुकड़े करके रखिए और आप उसके अंदर थोड़ा सा तुलसी का पत्ता, पुदीना और थोड़ी काली मिर्च और लौंग डाल करके यदि आप उबाल करके पीते हैं, चाय की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल सुगंधित सेब की खुशबू वाली चाय आपको पीने की मिलेगी। उससे आपको सर्दी, जुकाम, कफ और खांसी में ये बहुत ही अच्छा प्रयोग है, क्योंकि हम लोग चाय के नाम पर जो चाय की पत्तियाँ आती हैं उनका ही प्रयोग करते हैं। चाय की तरह से उसको प्रयोग करने की आवश्यकता नहीं है। उसके लिए आप बहुत सारी वनस्पतियाँ हैं, बहुत सारी औषधियाँ हैं, बहुत तरह के इस तरह के वृक्ष और पेड़ हैं, आप उनका प्रयोग कर सकते हैं। तो उनमें से सेब भी एक प्रयोग है कि आप सेब को का टुकड़ा, क्योंकि सेब बाज़ार में मिल ही जाता है आराम से, आप ला करके उसको टुकड़े करके सुखा करके रख लीजिए। थोड़े से सेब के टुकड़े, आप तुलसी के पत्ती, पुदीना के पत्तियाँ, थोड़ा सा लौंग और चाहे तो काली मिर्च भी आप डाल करके उबालिए, फिर आप सेवन करिए। बड़ा स्वादिष्ट, बहुत ही गुणकारी, बहुत ही पौष्टिक चाय आपके घर में तैयार है हमेशा के लिए। तो ये बहुत ही अच्छा प्रयोग है।